तो हेलो दोस्तों, आपका और एक न्यू वीडियो में स्वागत है। तो कैसे हो आप? अच्छे हो गए। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने जा रहा हूँ, जो अपना सबवे सफर गेम है उसमें आप अनलिमिटेड मनी कैसे प्राप्त कर सकते हो। तो आप सही वीडियो पर आए हो। वीडियो से पहले स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर से कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, एक बात मैं ज़रूर से बताने वाला हूँ आपको कि ये ट्रिक जो है, जो अपने फ्री फायर या पबजी जैसे गेम पर वर्क नहीं करती। तो इसको ट्रिक को ऐसे गेम पर यूज़ मत करना। तो चलो दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ इस गेम को कैसे डाउनलोड कर लेना है और कहाँ से कर लेना है। तो अपने मोबाइल का गूगल आपको ओपन कर लेना है। तो ओपन करने के बाद यहाँ पर डाल देना है सबवे सफर अनलिमिटेड मनी। तो ये डालने के बाद इसको सिंपली से सर्च कर देना है। सर्च कर देने के बाद दोस्तों, आपको ये पहली वाली एप्लीकेशन दिख रही होगी, तो उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पर सबवे सफर गेम दिख रहा होगा। तो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो उस डाउनलोड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर 7 सेकंड का रुकना है आपको। जैसे ही 7 सेकंड होते हैं, आपको डाउनलोड के ऊपर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों, जैसे ही आपको यहाँ पर डाउनलोड का अगेन यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर टैप कर देना है। तो ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपका जो गेम है वो डाउनलोड होने लगेगा। जैसे ही दोस्तों आपका गेम डाउनलोड हो जाता है, गेम को ओपन कर लेना है। और ओपन करते ही आपको यहाँ पर बहुत सारे अनलिमिटेड यहाँ पर कॉइन देखने को मिल रहे होंगे। तभी आपको अनलिमिटेड मिलेगा। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो।